भगवान की जय हो। सब रक्षतम विष्णु कहा जस बहस तब बोले सकल विसिराज बिलक बिलक हुई चलहु सब निज निज सहित समाज लखन सिया रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। तब विष्णु भगवान ने सब दिक्पालों को बुलाया, हंसकर ऐसा कहा, सब लोग अपने अपने दल समेत अलग अलग होकर चलो। बर अनुहरि बारात न भाई हंसी करहु पर पुर जाई। विष्णु बचन सुनि सुर मुस्काने निज निज सैन सहित बिखिलाने। हे भाई हम लोगों की यह बारात बर के योग्य नहीं है, क्या पराए नगर में जाकर हंसी कराओगे। विष्णु भगवान की बात सुनकर देवता मुस्कुराए और वे अपनी अपनी सेना सहित अलग हो गए। मन ही मन महेशु मुस्काही हरि के बैराग्य बचन नहीं जाही। अति प्रिय बचन सुनय प्रिय केरे भृगि पेरी शकल गन टेरे। महादेव जी यह देखकर मन ही मन मुस्कुराते हैं कि विष्णु भगवान के व्यंग्य वचन दिल लगी नहीं छोड़ते। अपने प्यारे विष्णु भगवान के इन अति प्रिय वचनों को सुनकर शिव जी ने भी भृंग जी को भेजकर अपने सब गणों को बुलवा लिया। सब अनुशासन मुनि सब आए प्रभु पद जजल शीस तिनि नाए। नाना वाहन नाना भेषा वह से शिव समाज निज देखा। शिव जी की आज्ञा सुनते ही सब चले आए और उन्होंने स्वामी के चरण कमलों में सिर नवाया। तरह तरह की सवारियां और तरह तरह के भेष वाले अपने समाज को देखकर शिव जी हंसे। कोई मुखहीन विपुल मुख काहू बिनु पद करह को बहु पद बाहू। विपुल नयन कोई नयन बहीना रेष्ट पेष्ट कोई अति तन खीना। कोई बिना मुख का और है और किसी के बहुत से मुख हैं। कोई बिना हाथ पैर का है तो किसी के कई हाथ पैर हैं। किसी के बहुत आंखें हैं तो किसी के एक भी आंख नहीं है। कोई बहुत मोटा ताजा है तो कोई बहुत ही दुबला पतला है। तन खीर को अति पीर पावन को अपावन गति धरे। भूषण कराल कृपाल कर सब सग सोनत तन भरे। खग स्वान सुअर सिकाल खग गन भेष अनगित को गने। बहु जिनस प्रेत पिशाच जही जमात बर नर नाही बने। कोई बहुत दुबला और कोई बहुत मोटा, कोई पवित्र और कोई अपवित्र भेष धारण किए हुए हैं। भयंकर गहने पहन के हाथ कपाल लिए हैं और सबके सब शरीर ताजा खून लपेटे हुए हैं। गधे कुत्ते सुअर और सियार के से उनके मुख हैं। गुणों के अनगिनत भेषों कौन गिने। बहुत प्रकार प्रेत पश्चात और योगिनियों की जमाते हैं, उनका वर्णन करते नहीं बनता। परम तरंगी भूत सब नाचहि गावहि गीत। बोले बचन विचित्र विधि देखत अति विपरीत लखन सिया रामचंद्र की जय। भूत प्रेत नाचते और गाते हैं। वे सब बड़े मौजी हैं, देखने में बहुत ही बेढंगे जान पड़ते हैं और बड़े ही विचित्र ढंग से बोलते हैं।
जस दुलहु तसे मनि बारात, को तल विधि को ही संग मग जाता है। यहाँ हिमाचल रचु बिताना, अति विचित्र नहीं जाई बखाना। जैसा दूल्हा है अब वैसी ही बारात बन गई। मार्ग में चलते हुए भांति भांति कौतुक तमाशे होते जाते हैं। इधर हिमाचल ने ऐसा विचित्र मंडप बनाया कि जिसका वर्णन नहीं हो सकता है। शैल सकल जहाँ लगी जग माही, लघु विशाल नहीं बरनि सिराही। बन सागर सब नदी तलावा, हेम गिर सब कहु नेव पठावा। जगत में जितने छोटे बड़े पर्वत हैं जिनका वर्णन करके पार नहीं मिलता, तथा जिनके वन समुद्र नदियां और तालाब थे, हिमाचल ने सबको नेवता भेजा। काम रूप सुंदर तन धरी, सहत समाज सहित सब बर नारी। गए सकल तुहि नाचल गेड़ा, गावहि मंगल सहत स्नेहा। वे सब अपने इच्छा अनुसार रूप धारण करने वाले सुंदर शरीर धारण कर सुंदरी स्त्रियों और समाज को साथ हिमाचल के घर गए। सब स्नेह सहित मंगल गीत गाते हैं। प्रथम गिरि बहु ग्रह सवाराए, यथा जोग जह तह सब छाए। पुर शोभा अब लोक सुहाई, लागहि लघु विचित्र निपुनाई। हिमाचल ने पहले ही से बहुत से घर सजवा रखे थे। यथा योग्य उन स्थानों पर सब लोग उतर गए। नगर की सुंदर शोभा देखकर ब्रह्मा की रचना चातुरी भी तुच्छ लगती थी। लघु लाग विधि की निपुरता, अब लोकित पुर शोभा सही। बन बाग कूप तड़ाग, सरिता सुबाग सब सक को कही। मंगल विपुल तोरण पताका, केतु ग्रह ग्रह सोवही। बनिता पुरुष सुंदर चतुर, छवि देख मुनि मन मोहही। नगर की शोभा देखकर ब्रह्मा की निपुणता सचमुच तुच्छ लगती है। वन बाग कुएं तालाब नदियां सभी सुंदर हैं, उनका वर्णन कौन कर सकता है। घर घर बहुत से मंगल सूचक तोरण और ध्वजा पताकाएं सुशोभित हो रही हैं। वहां के सुंदर और चतुर स्त्रियां पुरुष की छवि देखकर मुनियों के भी मन मोहित हो जाते हैं। जगदम्बा जहाँ अवतार, सो पुरु वर्ण की जाई। रिद्धि सिद्धि संपत्ति सुख, नित्य नूतन अधिकाई। जिस नगर में स्वयं जगदम्बा अवतार लिए क्या क्या वर्णन हो सकता है। वहाँ ऋषि रिद्धि सिद्धि संपत्ति और सुख नित्य नए बढ़ाते जाते हैं। जगदम्बा जहाँ अवतार, सो पूरी वर्णी की जाय। रिद्धि सिद्धि संपत्ति सुख, नित्य नूतन अधिकाय। लखन सिया रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। बोलिया की जय।